तो 33 नंबर का क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्या पूछा गया है। इस क्वेश्चन में पूछा गया कि देखिए यहाँ पे लिखा गया कि हृदय का जो संबंध कार्डियोलॉजी से है वही संबंध वृक्क का किससे है। ठीक है, तो वृक्क का याद रखिए, ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, नेफ्रोलॉजी। वृक्क का जो संबंध होता है नेफ्रोलॉजी से होता है। उसी प्रकार आप यहाँ पे ये क्वेश्चन देखिए, 34 नंबर का क्वेश्चन देखिए, 35 नंबर का, 36 नंबर का और 37 नंबर का क्वेश्चन देखिए, और चारों क्वेश्चन का आंसर आप ऑप्शन में कमेंट में बताइए प्लीज़।